दोस्तों ये वाला जो चिलर आप देख रहे हो ये हमारा हॉट एंड कोल्ड मॉडल है। ये बहुत ही जल्दी पानी को गर्म और ठंडा करता है। इसमें आपको सभी 1 टन, 1.5 टन, 2 टन, 5 टन, 10 टन तक मिल जाएगा। ये आपको घर के लिए, स्विमिंग पूल के लिए और बहुत सारे एप्लीकेशन में यूज़ होने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, ये ऑनलाइन सर्कुलेटिंग चिलर है। अभी इसका जो टेम्परेचर है 45 डिग्री हमने किया है। ठीक है, 45 डिग्री पे आके ये बंद हो गया है। हमने 12 डिग्री से शुरू किया था इसको और ये पानी 45 डिग्री तक गर्म हो चुका है इसका, जो इसमें चल रहा है, सर्कुलेट कर रहा है।